हाय दोस्तों, ये देखिए पुनीता दीदी जा रही है। अपना फ्रिज में सब आम और सब सब्जी आया है मार्केट से। देखिए सब आप लोग कमेंट करके बताइए तो कौन सा मैंगो है। 20 रुपया किलो मिला है हिमसागर। हिमसागर आम देखिए। सेवड़ापुरी से आया है दोस्तों। हम लोग का शॉपिंग सेवड़ापुली से ही होता है, सब्जी मार्केट। देखिए इसमें सब्जी भी रखे हैं। हम्म। मेरा लड़का का बर्थडे है इसलिए इतना सब कुछ मंगा के आप सब आइएगा बर्थडे में। लाइक कमेंट करिएगा और बताइएगा कि कैसा है सब सब्जी और आम। ये देखिए खीरा, देखिए गाजर भी आया है, आप लोग देख सकते हैं। देखिए वहाँ पे दिख रहा है। रोशनी भी आएगी। मैं भी जाऊँगी। फ्रंट कहाँ से? फ्रंट ना ऐसे ना आए। बाय।